हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। तो आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ एसर की तरफ से आने वाला एसर एक्सपायर 7 जो लैपटॉप है उसमें कीबोर्ड किस प्रकार से आपको देखने को मिलता है। तो देखिए, इसमें फुल साइज़ कीबोर्ड आपको देखने को मिल रहा है जो बैकलाइट के साथ आता है। इसमें आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसमें 2 लेवल ब्राइटनेस है। देखिए, अभी हाई लेवल पर है, ब्राइटनेस ऑफ, लेवल फर्स्ट, लेवल सेकेंड। लाइट ऑफ करके आपको और क्लियर दिख जाएगा, वो दिखा देता हूँ। ठीक है, देखिए बैकलाइट ऑफ है, लेवल फर्स्ट, लेवल सेकंड, आप देख पा रहे होंगे। लेवल सेकंड आप जो नॉर्मल यूज़ है, ऑफिस वर्क है, आप इजीली कर पाएंगे। स्टूडेंट हो तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसमें जो बटन है उसका जो की डिस्टेंस है वो बहुत बढ़िया है, प्रीमियम फील आता है इसको जब आप चल यूज़ करते हो तो प्रीमियम फील है। इसमें जो बटन है वो प्रिंटेड बटन नहीं है। यहाँ देखिए, आप देख पा रहे होंगे, प्रॉपर प्लास्टिक के द्वारा इसके बटन के ऊपर जो वर्ड्स हैं वो लिखे हुए हैं, प्रिंटेड नहीं है। प्रिंटेड कुछ टाइम बाद ऐसा है कि वो रिमूव हो जाते हैं, बट यह रिमूव नहीं होंगे। इसमें आप इजीली आप 1-2 साल तक आराम से यूज़ कर पाएंगे बटन को नॉर्मल इसी के ज़रिए। आपको एडिशनल कीबोर्ड लेने की ज़रूरत नहीं है, आप कर सकते हो। हाँ, अगर आप ज़्यादा ही कुछ एडिटिंग वगैरह करना चाहते हैं तो आप एडिशनल कीबोर्ड ले सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ नीचे देखिए, इसका टच ट्रैक पैड है। ट्रैक पैड पूरा ग्लास का बना हुआ है, ट्रैक पैड पूरा ग्लास का है। इसमें यहाँ लेफ्ट साइड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है जिससे कि आप क्विक अनलॉक कर पाएंगे अपने लैपटॉप को। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको और कुछ जानना है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।